ट्रक रेगिस्तान के रास्ते अमरूद लेकर जा रहा होता है। तभी एक अमरूद ट्रक से सड़क पर गिरता है। फिर रात को बहुत तेज बारिश होती है और अमरूद को थोड़ी नमी मिलती है। कुछ दिनों में छोटा सा अमरूद का पौधा उगाता है। फिर पौधा धूप के कारण सूखने लगता है। तभी एक भालू पौधे को सूखता देखकर झील के पास जाता है और एक नाली बना देता है। पानी नाली से होता हुआ पौधे तक पहुंच जाता है। पौधा पानी पीकर धीरे धीरे कुछ महीनों में सुंदर और बड़ा पौधा बन गया। फिर भालू और सभी जानवर अमरूद की छाया में रहने लगते हैं। तभी भालू रोने लगता है।